हेलो फ्रेंड्स, आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल में। तो दोस्तों, आज इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि किस घरेलू उपाय से आप अपनी सर्दी, खांसी या फिर छाती पे जमे बलगम को बाहर आसानी से निकाल सकते हैं और अपनी खांसी को कोसों दूर भगा सकते हैं। बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव घरेलू नुस्खा है, आप इसको ज़रूर करिएगा। अगर आपके घर में किसी को भी सर्दी खांसी की शिकायत हो गई है या फिर गले में खिचखिच है, खराशें पड़ रही हैं, उसमें भी ये आराम दिलाएगा। तो दोस्तों, आइए जानते हैं कि आपको क्या क्या इसमें लेना है। फ्रेंड्स, मेरी आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और वीडियो को लाइक ज़रूर करें, क्योंकि आपका एक लाइक हमें बहुत ज़्यादा खुशी देता है। तो दोस्तों, सबसे पहली चीज़ तो जो है काली मिर्च। काली मिर्च जो है हमारी सर्दी खांसी को बहुत ही तेज़ी के साथ ख़त्म करती है और हमारी छाती पे जो जमा हुआ बलगम होता है, कफ होता है, उसको बाहर निकालने में काफ़ी ज़्यादा मददगार होती है ये काली मिर्च। काली मिर्च के बहुत सारे फ़ायदे होते हैं। तो दोस्तों, आपको काली मिर्च कितनी लेनी है? 8 से 10 आप काली मिर्च ले लीजिए। 8 से 10 काली मिर्च लेने के बाद में आपको इसको कूट कर बना लेना है थोड़ा सा पाउडर, या फिर हल्का सा दरदरा चूरन टाइप साइज का बना लीजिए। तो मैं इसमें आपको बता रही हूँ, बहुत ही सिंपल सा तरीका, आप इसको कर सकते हैं। तो चलिए इसको कूट लेते हैं। तो दोस्तों, इस तरीके से हमने काली मिर्च को कूट कर इसका पाउडर बना लिया है। अब आपको हम दूसरी चीज बताने वाले हैं। दोस्तों, आपको एक लेमन की जरूरत पड़ेगी, जिसमें से हमें आधा नींबू लेना है। बहुत ध्यान से समझिएगा, वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा, क्योंकि मैं आज आपको बहुत ही अच्छा और मैनुअल तरीका बिल्कुल प्रैक्टिकल करके बताने वाली हूँ कि आप किस तरीके से इसको फॉलो करके अपनी सर्दी खांसी से एक ही खुराक में आपको आराम मिलेगा। दोस्तों, इस तरीके से आपको नींबू के बीजों को निकाल देना है। अब ये हमारा नींबू है, आधा आधा नींबू आप ले लीजिए। उसके बाद में आपको लेना है नमक। नमक अगर आपके पास सेंधा नमक है तो आप सेंधा नमक भी ले सकते हैं। अगर आपके पास सादे वाला खाने वाला सफेद नमक है तो आप वो ले लीजिए। 1 चुटकी के करीब आपको नींबू पर छिड़क लेना है। इस तरीके से ये हमारा नमक हो गया। अब जैसे कि दूसरी चीज हमने बताई आपको कि आपने बनाया है काली मिर्च का पाउडर, जो कि हमारी सर्दी खांसी में बहुत ही ज्यादा इफेक्टिव है। तो हमने जो नींबू पर नमक डाला है उस पर हम ये काली मिर्च का पाउडर डालेंगे इस तरीके से। इसको अच्छी तरह से लगा लेंगे नींबू पर। लगाने के बाद में अब ये हमारी दवाई जो है सर्दी खांसी को भगाने के लिए बहुत ही अच्छी से तैयार हो चुकी है। अब आपको इसका इस्तेमाल कैसे करना है? आपको इसको धीरे धीरे अपने जुबान पर लगाकर चाटना है। धीरे धीरे जैसे ही आप चाटेंगे, जो इसमें लार बनेगा वो आपकी छाती में जमे हुए बलगम को, कफ को बाहर निकालेगा। गले में जो खिचखिच है, खराश है, उसको भी दूर करेगा। अगर आपकी आवाज बैठी हुई है, निकल नहीं रही है, तो वो भी ठीक हो जाएगी एक ही बार के इस्तेमाल से। अगर आप 2-3 बार इस्तेमाल कर लेंगे तो ये आपकी सर्दी खांसी जो है बिल्कुल जड़ से खत्म कर देगा। तो दोस्तों, वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट में जरूर बताइएगा। और प्लीज, अगर आपको सर्दी खांसी की शिकायत है तो आप इस नुस्खे को जरूर ट्राई करें।